गांव में मिनी नाम की एक बिल्ली रहती थी। मिनी बहुत मेहनती और समझदार थी। वो हर सुबह जल्दी उठती, घर को साफ करती और अपना खाना खुद जुटाती। गांव की दूसरी बिल्लियां दिन भर खेलती रहती और मिनी पर हंसती, इतनी मेहनत क्यों करती हो, हमारे साथ खेलो ना। मिनी मुस्कुराते हुए कहती, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है। एक दिन गांव में तेज बारिश और आंधी आ गई। बाकी बिल्लियों के पास न तो खाना था और न ही सुरक्षित जगह, लेकिन मिनी ने पहले से ही अपना घर मजबूत बना लिया था और खाना भी इकट्ठा किया था। सब बिल्लियां मिनी के पास आईं और बोली, मिनी, क्या हम तुम्हारे साथ रह सकते हैं? मिनी ने कहा, हाँ, लेकिन अगली बार तुम सब भी मेहनत करना। उस दिन के बाद सारी बिल्लियां भी मिनी की तरह मेहनती बन गई।